अब हम डिस्कशंस करते हैं कि सर्दी जुकाम, कोल्ड और साइनोसाइटिस, या जिनको साल भर नाक से पानी टपकता है, तो उनको कैसे हम मैनेज करें। अब दवाई खा के तो मैनेज नहीं हुआ, अब कैसे मैनेज करना है। तो कोल्ड और कफ क्या है? कोल्ड और कफ भी हमारे शरीर में जो लास्ट 3-4 महीने से हमने जो गलती की हुई है, जो हमने तेल वाला खाना खाया, जो हमने हेवी फूड खाया और जो शरीर में पचा नहीं। कफ और कोल्ड व्यक्ति को कब होता है? अधिक मात्रा में जब सर्दी आ रही है, गर्मी से सर्दी आती है या सर्दी खत्म होकर गर्मी आना शुरू होता है, तब कफ, सर्दी, खांसी, जुकाम की प्रॉब्लम जो है ज्यादा देखने के लिए मिलती है। तो लास्ट 3-4 महीने में हमने जो गलतियां की, जो हेवी खाना खाया था, खाना पचाया नहीं था, शरीर में वो खाना पड़ा था, तो जैसे प्रकृति की टेम्परेचर, एक सुइटेबल टेम्परेचर मिलती है, तो शरीर को, प्रकृति को मौका मिल जाता है कि उसको कफ में कन्वर्ट करके शरीर से बाहर निकाल ले। लेकिन जब अधिक मात्रा में कफ बन जाता है और नाक और मुंह के रास्ते से निकलने की कोशिश करती है, तब हमें तकलीफ होती है। तो हमें जब ज्यादा कफ बन गया, ज्यादा हमने गलती की थी, तो अब कफ को मैनेज करने की बात आ जाती है। ना को कफ को सप्रेस कर नहीं करना है, क्योंकि शरीर जो है कफ के रूप में शरीर के टॉक्सिन्स निकाल दे, ये अच्छी बात है या उसको दबा के बाद में श्वास की प्रॉब्लम हो या फिर पस बन के निकले, वो अच्छा रहेगा, या कफ निकल के निकल जाना जो है शरीर का एक सरल और सहज माध्यम रहेगा। बेस्ट रिकवरी है कि जो है सहज रूप से बिना किसी तकलीफ के कफ बन के निकल रहा है। लेकिन कफ अगर ज्यादा बन गया है और मुंह के रास्ते निकल रहा है, नाक के रास्ते निकल रहा है और हमें खांसी आ रही है, तो हमें थोड़ी सी बेचैनी और तकलीफ होती है। तो अब हमें क्या करना है, कफ पाउडर के बारे में आपको बताएंगे, आयुर्वेदिक कफ पाउडर जो कि घर में बना सकते हैं। और ये कफ क्या पाउडर क्या करेगा, सारे कफ को टॉयलेट के रास्ते बाहर निकाल देगा और 1-2 दिन में हमारी कफ के सारे प्रॉब्लम ठीक हो जाएंगे। अब कफ के बारे में जो इंटरेस्टिंग बातें जान लीजिए। कफ की कोई भी दवाई नहीं है, कोई भी ट्रीटमेंट नहीं है। और कफ जो कॉमन कोल्ड या कफ के जो प्रॉब्लम होते हैं, राइनो वायरस इसका कारण है, और वायरस के लिए कोई भी एंटीबायोटिक काम नहीं करती। तो जब मेडिकल स्टूडेंट्स को पढ़ाया जाता है तो बहुत अच्छी बात पढ़ाई जाती है कि अगर दवाई के साथ हम ट्रीटमेंट करेंगे तो इसको 1 हफ्ते लगेंगे, और बिना दवाई के ट्रीटमेंट करेंगे तो इसको 7 दिन लगेंगे। ठीक है। और डॉक्टर कभी अपने आप के लिए, ठंड के लिए, सर्दी जुकाम के लिए दवाई नहीं खाता है, या सर्दी जुकाम के लिए कोई भी वैक्सीन नहीं बनी। ठीक है। तो एंटीबायोटिक अगर, और इसमें एंटीबायोटिक जब वायरल है तो एंटीबायोटिक काम नहीं करती है, लेकिन फिर भी क्या होता है, यहां पर इंडिया में एंटीबायोटिक की प्रेस्क्रिप्शन दे दी जाती है सर्दी जुकाम और कफ के लिए भी। और कफ का प्रॉब्लम में एंटीबायोटिक क्या करता है, हमारे जो बैक्टीरियल फ्लोरा है, जो कि इस बॉडी के 70% इम्यूनिटी को मैनेज करती है, तो वो डिस्टर्ब हो जाता है, और डिस्टर्ब हो जाता है। इसलिए जो एंटीबायोटिक खाते हैं, क्या प्रॉब्लम होती है, सबसे पहले भूख बंद हो जाती है और लोगों को में कंस्टिपेशन हो जाता है, और कईयों को तो जो मुंह में, शरीर में छाले आ जाते हैं। क्योंकि शरीर का जो भी मैक्सिमम जो काम है, चाहे इम्यूनिटी का कहो, खाना पचाने का कहो, और खाने पचने के बाद उसमें से विटामिन मिनरल को शरीर में से शरीर में ऑब्जर्व करना हो, या उसको प्रोसेस करके विटामिन बनाना हो, ये सारे के सारे काम जो है हमारे शरीर में जो यूजफुल, हेल्पफुल बैक्टीरिया होते हैं वो करते हैं। और ये हेल्पफुल बैक्टीरिया, जो अनहेल्दी बैक्टीरिया जिसको हम बोल रहे आए हैं, तो उनको भी मैनेज करने का काम है, उनको बढ़ने से रोकने का काम भी हेल्दी बैक्टीरिया करते हैं। लेकिन एक बैक्टीरिया को जो है शरीर में कुछ नुकसान पहुंच रहा है, उसको मारने की कोशिश के चक्कर में हमारे शरीर को फायदा पहुंचाने वाले बाकी सभी वैरायटी के और उससे अधिक संख्या में बैक्टीरिया को हम मार देते हैं, डिस्टर्ब कर देते हैं। और इसको रिकवर होने के लिए कभी कभी तो जो है 2-4 दिन, 5-7 दिन में रिकवर कर जाती है, और कभी कभी महीनों लग जाते हैं, और कभी कभी सालों तक भी लोगों के ये बैक्टीरियल थोड़ा फिर से रिकवर नहीं हो पाते। तो बुखार, जैसे बुखार में हमारी भूख की फीलिंग चली जाती है, वैसे जब तेज सर्दी जुकाम होता है
तब उस टाइम पे भी हमें भूख की फीलिंग चली जाती है, जैसे टॉन्सिल की प्रॉब्लम हो गई, स्नीजिंग की प्रॉब्लम हो गई। तो अगर हम ये कफ पाउडर बनाते हैं तो उस टाइम पे भी हमें क्या करना चाहिए, हमारे खाने का जो प्रोसेस है उस टाइम पे सॉलिड खाने को हम चाहें तो 1 या 2 दिन के लिए हम बंद कर सकते हैं। अगर हम पत्ता गोभी खाते हैं तो पत्ता गोभी कफ को डाइजेस्ट कर लेता है। अगर अनार और पपीता को हम साथ में लेते हैं तो ये भी कफ को डाइजेशन करने में हेल्प करता है। और अगर हम ये कफ पाउडर बना लेते हैं, इसमें 5 इंग्रेडिएंट्स है, पीपली चूरन, छोटे हरडे या हरितकी की चूरन ले लें, और काली मिर्च पाउडर ले लें, मुल्हटी ले लें, और फिटकिरी का पाउडर। फिटकिरी को तवे में फुलाना है। फिटकिरी को अगर हम गर्म तवे पे रखेंगे तो 5-10 मिनट में ये पूरा पानी पानी होकर पूरा लिक्विड हो जाएगा, और 5-10 मिनट उसका लिक्विड पानी को मरने के लिए लगेगा, पानी ड्राई हो जाएगा, और ड्राई होने के बाद गैस बंद करने के बाद इसको पाउडर कर दें तो ये बहुत अच्छा एंटीबायोटिक बन गया। फिटकिरी हमारे कफ को डाइजेशन करने के लिए, शरीर में इन्फेक्शंस को खत्म करने के लिए बहुत ही अच्छा एंटीबायोटिक है। तो अगर ये 5 चीजों को मिला के हम पाउडर बना के रख लेते हैं, या तो इसमें दूसरा भी एक कर सकते हैं, हम त्रिकटु चूरन मिलता है जिसमें कि पिपली, काली मिर्च और सौंठ का पाउडर होता है इक्वल मात्रा में, उसको त्रिकटु चूरन बोलते हैं। त्रिकट, हाँ त्रिकुटा। तो त्रिकुटा चूरन अगर हम ले लेते हैं तो उसमें एक सौंठ और एक इंग्रेडिएंट आ जाएगा। तो ये 3 इंग्रेडिएंट आ गए, पिपली आ गया, काली मिर्च आ गया और सौंठ आ गया। अब इसमें हम जो हरिडे पाउडर और मुल्हटी पाउडर मिला दें और हमारे फिटकिरी का पाउडर बना के मिला दें, तो बाकी सब इंग्रेडिएंट को इक्वल क्वांटिटी में लेना है, फिटकिरी के पाउडर को उसका आधे क्वांटिटी में लेना है। और ये पाउडर को अगर हम गर्म पानी के साथ लेते हैं या शहद के साथ मिला के चाटते हैं तो ये हमारा कफ को टॉयलेट के रास्ते में निकालने में मदद करता है, और कफ की प्रॉब्लम हम बिना किसी एंटीबायोटिक, बिना किसी दवाई, दूसरे दवाइयों की कोई तकलीफ ना करते हुए सहज कफ का प्रॉब्लम को पहला डोज देने के साथ ही आराम मिलना शुरू हो जाता है। 2-3 दिन पाउडर लेनी पड़ती है, लेकिन पहले डोज में जो बेचैनी थी, तकलीफ थी, जिसके लिए हम दवाई खाने के लिए कोशिश कर रहे थे, शरीर सर पे भारीपन था, तो वो सारे के सारे प्रॉब्लम पहले डोज में सॉल्व हो जाता है। और जिनको सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम है उनको जो स्नान करना चाहिए, जिनको नाक में से साल भर पानी टपक रहा है, तो उनको गर्म पानी ना तो पीना चाहिए ना तो गर्म पानी से नहाना चाहिए। कईयों की आदत क्या है, साल भर जो है गर्म पानी पीने की, तो साल भर जो गर्म पानी पीने या हमेशा गर्म पानी पीने की कोशिश करते हैं, उनकी बॉडी की इम्यूनिटी खत्म हो जाती है, कम हो जाती है। और प्रकृति का सिग्नल देखो, ठंड के दिन में अगर सूरज उगने के समय पे, अगर सुबह 5 बजे 6 बजे जहां पर जो भी टाइमिंग से, तो उस टाइम पे अगर ट्यूबवेल का पानी, कुएं का पानी या तालाब का पानी लेंगे तो कैसा रहेगा, हल्का सा गर्म, ठीक है। और बाद में अगर 1 घंटे बाद देखोगे तो टेम्परेचर कैसा रहेगा, ठंडा हो जाता है। तो हमें शरीर को अगर गर्म पानी से नहाना है तो उतना ही गर्म पानी चाहिए। अगर हमें गर्म पानी से नहाना है तो उतना ही हल्का सा गर्म पानी से नहाना है, ना कि ज्यादा गर्म पानी से नहाने की कोशिश करना है। ज्यादा गर्म पानी किसको नहाने की जरूरत है, जो कमजोर व्यक्ति हो, बूढ़ा व्यक्ति हो, रोगी व्यक्ति हो, उसको उस समय के लिए, थोड़े समय के लिए वो गर्म पानी से नहा सकता है। लेकिन जो सर्दी जुकाम वाले पेशेंट अपने को ठंड वाला प्रॉब्लम समझते हुए साल भर अधिक गर्म पानी से नहाने की कोशिश करते हैं, या आम व्यक्ति भी क्या करता है, तबीयत खराब नहीं हो जाए। और मैंने इससे पहले वाला फोटो क्यों दिखाया था, जब हम कहीं पर झरना में नहाने के लिए जाते हैं तब क्या होता है, आदमी अपने आप को तरोताजा महसूस करता है या तो फिर जो थका हुआ महसूस करता है, तरोताजा महसूस करता है ना। तो ठंडे पानी से नहाने से बॉडी की एनर्जी बढ़ती है, घटती है, बढ़ती है। लेकिन गर्म पानी से हाँ, शरीर में थकान है, बहुत ज्यादा थकान है, तब हमें मदद करता है। या जो कमजोर पेशेंट हैं उनको मदद करता है। लेकिन कमजोर पेशेंट को भी जब जाके झरने में नहाते तो उसके बाद भी एनर्जी आती है, नहीं आती है। इसलिए शरीर में जो आंतों की गर्मी है, अंदर की जो गर्मी है, उसको निकालने की जो है हमें जरूरत पड़ती है। इसलिए प्रकृति ने एटमॉस्फेयर टेम्परेचर एंड बॉडी टेम्परेचर दोनों को अलग रखा हुआ है।
ठीक है ना। तो शरीर की टेम्परेचर से क्या होता है, एटमॉस्फेयर टेम्परेचर हमेशा कम रहती है ज़्यादा रहती है? आराम कब लगता है, अच्छा लगता है? 27 डिग्री टेम्परेचर, 22 डिग्री टेम्परेचर आराम लगती है, या 37 डिग्री 40 डिग्री टेम्परेचर में आराम लगती है? 27 डिग्री टेम्परेचर में आराम देता है ना। तो इसलिए हमें जो है, जो साल भर गर्म पानी पीने की कोशिश करें, वो भी हमें शरीर की इम्यूनिटी को कम करता है। इसलिए हमें नॉर्मल टेम्परेचर का पानी पीना है। बहुत ज़्यादा ठंड है, ठंडा पानी है, या हम कमज़ोर हैं, तो उस टाइम पे जो है आप नॉर्मल पानी से भी थोड़ा सा बॉडी टेम्परेचर से कम पानी करके पियो। जैसे पानी का टेम्परेचर जैसे 10 डिग्री 12 डिग्री हो गया है, तो इतना ठंडा पानी हम नहीं पी सकते। तो हमें पानी का टेम्परेचर क्या करना है, 28 30 डिग्री 32 डिग्री तक करनी है, ना कि 37 डिग्री से ज़्यादा करके 40 डिग्री का पानी पीने की कोशिश करेंगे। ठीक है। तो हमें, जिनको सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम है, तो उनकी प्रॉब्लम ठंड की प्रॉब्लम नहीं है, उनकी प्रॉब्लम है शरीर के अंदर से गर्मी बढ़ी हुई है। अगर हम उसको ट्रीटमेंट, अभी सर्दी जुकाम की ट्रीटमेंट करते क्या करते ना, ज़्यादा गर्म चाय पियेंगे, ज़्यादा गर्म काढ़ा पियेंगे, ज़्यादा गर्म पानी पियेंगे, स्वेटर शॉल ओढ़ के जो है अपना ठंड से बचने की कोशिश करेंगे, और नाक से पानी गिरने की प्रॉब्लम जो साल भर चालू। जब हम इनको ऐसे केसेस को परिवर्तन किया और हमने उनके शरीर के गर्मी कम करने का ट्रीटमेंट दिया, उनको हमने कहा कि आप सुबह में जो है सूरज उगने के समय पे जो है आप जो प्रकृति का नेचुरल पानी है, उस नेचुरल पानी से नहाना शुरू करो, और नॉर्मल पानी पियो। और उनको यहाँ तक कि लौकी और धनिया पत्ते का जूस हमने पिलाया कि पेट की गर्मी कम हो। पेट के ऊपर गीला नैपकिन का कपड़ा 20-20 मिनट के लिए रखने के लिए हमने सजेशंस दिया। तब उनकी ये सर्दी जुकाम की जो प्रॉब्लम थी, वो प्रॉब्लम सारे सॉल्व हो गए। जिनके सालों से प्रॉब्लम थी, उनके प्रॉब्लम सबके सॉल्व हो गए। और मिल्क जो है कफ प्रोड्यूसिंग डाइट है, तो जिन बच्चों को, जिनको ज़्यादा सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम रहती है, ज़्यादा कफ की प्रॉब्लम रहती है, ज़्यादा खांसी की प्रॉब्लम रहती है, तो उस समय थोड़े दिन के लिए उनको, बच्चों में अगर कफ खांसी की प्रॉब्लम ज़्यादा है और दवाई लेते हुए ठीक नहीं हो रहा है, तो वहाँ पर दूध से बनी हुई चीज़ों को वहाँ पर बंद कर देना चाहिए। 15-20 दिन आप आराम से बंद कर दो, और बाद में ज़रूरत हो तो सुविधा देख के उसके हिसाब से शुरू करना है, लेकिन बीच में जो है वहाँ पर बंद कर देना चाहिए। जिन बच्चों को बार बार कफ बनता रहता है, सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम हमेशा रहता है, तो हो सकता है कि दूध उनको सूट नहीं कर रहा है, प्रॉब्लम होती है, और दवाई देते हुए प्रॉब्लम सॉल्व रहते, दूध बंद करने के बाद ही उनको अच्छा फायदा हो जाता है। तो उन केसेस में चेक करा लें, अगर दूध की उनको एलर्जी की प्रॉब्लम में ज़रूरत नहीं है, तो वहाँ पर दूध जो है थोड़े समय के लिए तो बंद करना है, और बाद में शुरू करने पर अगर फिर से प्रॉब्लम बढ़ रही है, तो समझ जाना चाहिए कि दूध उनको बॉडी में सूट नहीं कर रहा है। तो उन केसेस में उनको दूध हम चाहें तो हटा सकते हैं। और हमने जैसे बताया कि पपीते की, अगर पपीते की सब्जी लेते हैं या पत्ता गोभी की खास सब्जी लेते हैं और अनार पपीता मिला के खाते हैं, तो ये हमारे कफ के प्रॉब्लम, कोल्ड के प्रॉब्लम को हजम करने के लिए या सॉल्व करने के लिए बहुत अच्छा मदद करता है। या जैसे भाई साहब पूछ रहे थे कि जो उनको स्नोरिंग का प्रॉब्लम जिनको है, तो उनको अगर वो पत्ता गोभी की सब्जी का ज़्यादा यूज करते हैं, भोजन से दही खटाई छाछ के प्रयोग को बंद करते हैं, और अपना प्राणायाम करते हैं, और बाद में लीवर क्लीन का भी डिस्कशन करके लीवर क्लीन कर लेते हैं, तो उनके स्नोरिंग का प्रॉब्लम काफ़ी हद तक सॉल्व हो जाता है। ऐसे टॉन्सिलाइटिस की प्रॉब्लम है, तो टॉन्सिल की प्रॉब्लम भी ठंड की प्रॉब्लम नहीं है, पेट में गर्मी का रिफ्लेक्शन है। इवन के साइनोसाइटिस है, जैसे पाइल्स कब होता है, गुद्दे में जो है थोड़ी सी ग्रोथ होती है, तो वो क्या है, पेट की गर्मी के कारण होता है ना, तब वो गर्मी का कब्ज भी और पेट में गर्मी भी बढ़ी हुई है, यही बोलेंगे ना। तो अगर नाक में यहाँ पर सॉफ्ट मसल्स में अगर ग्रोथ आ रही है, तो ये भी पेट की गर्मी के कारण आ रहा है। किसी को पाइल्स की जगह पे आ रहा है, किसी को नाक की जगह पे आई है। वो अगर गले में टॉन्सिलाइटिस की भी प्रॉब्लम हुई है, गले में दर्द कर रहा है, तो ये भी पेट की गर्मी के कारण क्रिएट हुआ है, ये सर्दी के कारण क्रिएट नहीं हुआ है। तो जैसे प्रकृति ने सिग्नल दे दिया कि पानी भी गीटा नहीं जा रहा है, तो आप क्या करो,
अब जबरदस्ती हम खाना खाने की क्यों कोशिश कर रहे हैं? एक दिन के लिए आप लिक्विड डाइट पे रह जाओ, पेट की गर्मी कम करो, पेट साफ करने का जो है वो पाउडर ले लो, और कप वाला पाउडर हमने बताया हुआ है। और आयुर्वेदिक में सेप्टिलिन टैबलेट आती है, हिमालय कंपनी की, हर जगह पे हर सहज मिल जाती है। 2-2 गोली दिन में 3 बार ले लेते हैं तो टॉन्सिल वाले प्रॉब्लम अपने आप ही मैनेज हो जाते हैं। आप एक दिन लिक्विड डाइट में रह जाओ तो भी मैनेज हो जाता है। फिटकिरी का यूज कर लो, फिटकिरी के पाउडर से गरारे कर लो, फिटकिरी का पाउडर भी मुंह में डाल लो तो भी टॉन्सिल के प्रॉब्लम ठीक हो जाते हैं। एक नागार्जुना कंपनी, फिटकरी का पानी अंदर अगर जाता है तो कोई नुकसान? फिटकिरी को पानी का प्यूरिफिकेशन करने के लिए यूज करते हैं, और मैंने फिटकिरी को प्यूरिफिकेशन करने के लिए तवे पे रखने के लिए बोल दिया है, तो फिटकिरी अंदर खा सकते हैं। नहीं, अगर पानी में जैसे गर्म पानी में थोड़ा फिटकिरी डाल के ऐसे करके फिर निकाल दिए, और फिटकिरी को पी सकते हैं ना, वही तो बोल रहा हूँ। फिटकिरी को इंटरनल कंजप्शन ले सकते हैं। हमने कप पाउडर में अंदर खाने के लिए तो फिटकिरी का प्रयोग किया ना, तो फिटकिरी का प्रयोग सहज रीति से कर सकते हैं। अंदर से जाने से शरीर में फायदा करता है, कोई नुकसान नहीं करेगा। तो ऐसे अगर हमें लूज मोशन हुआ, डायरिया हुआ, तो डायरिया में क्या करना है? डायरिया में खाना करना, तो डायरिया भी होते ही सबसे पहला काम करना है कि डायरिया के लिए सबसे पहला काम है कि आप सॉलिड खाना बंद कर दें, और पानी की कमी ना हो पेशेंट में, उसके लिए विशेष ध्यान रखनी है। और आयुर्वेदिक में चित्रकादि बटी आती है, और चित्रकादि बटी का अगर हम 4-4 गोली 3-4 गोली अगर दिन में 2-3 बार यूज करते हैं तो पहले ही डोज में फायदा मिलना शुरू हो जाता है। हिमालय कंपनी में डायरेक्ट करके टैबलेट आती है। घरों में पहले अमृत धारा करके लिक्विड यूज होता था, ये अमृत धारा से जो है लूज मोशन ठीक हो जाता है। प्रॉब्लम क्या है कि आप पहला जो है सॉलिड खाना जो है बंद करो। जैसे आपको लूज मोशन या पेट में दर्द या पेट की गड़बड़ी का प्रॉब्लम शुरू हुआ है तो तुरंत क्या करना है, हमें सॉलिड खाने को जो है बंद करना है। अब उसके साथ पेट की गर्मी कम करने के लिए मेजर लेनी है, क्योंकि पेट बिगड़ा हुआ है, कोई बदहजमी हुआ है, कोई हमारे फूड पॉइजनिंग हुआ है, तभी जाके शरीर ने, प्रकृति ने उस कचरे को निकालने के लिए लूज मोशन को अपना जरिया जो बनाया है। अगर खाना बदहजमी हो गई, अगर उल्टी होना पेट में पड़ा है तो शरीर क्या करेगी, प्रकृति क्या करेगी, उल्टी करके निकालने की कोशिश करेगी। लेकिन अगर वो नीचे आंतों में पहुंच गया तो बाद में फिर क्या तरीका बचता है, लूज मोशन करके निकालने का ही तरीका बचता है, दूसरा कोई तरीका तो है नहीं। तो हम क्या करते हैं ना, ठीक है, तो अगर हमें समझ में आ रहा है कि कोई इन्फेक्शंस नहीं है, कुछ इससे मेजर प्रॉब्लम नहीं हुई है, बदहजमी हुई है और हमने खाने में कोई गलती की थी, तो क्या करना चाहिए, अपना खाना बंद करके सिंपल सा दवाई लो। और हमने तो यहाँ तक कि क्रोनिक टू क्रोनिक केसेस जो है आयुर्वेदिक से और आराम से खाना बंद करने के साथ मैनेज हो जाता है, कुछ भी उसमें दिक्कत या प्रॉब्लम आती ही नहीं, कोई रिस्क फैक्टर डेवलप नहीं होता है। और दवाई देने के साथ भी डॉक्टर क्या बोलेंगे, डिहाइड्रेशन को रोकने के लिए क्या करना है, हमारा ORS लिक्विड या तो फिर जो है चीनी और अपना जो है नमक चीनी का घोल पियो, तो वो उसको हमें मैनेज करना है। हाँ, उसके बाद अगर मैनेज नहीं हो रही है, तबीयत सीरियस हो रहा है, तबीयत बिगड़ रही है, तो हमें डॉक्टर का हेल्प लेना है। लेकिन 95% केसेस क्या होंगे, घर में पहले दिन में मैनेज हो सकते हैं ना। तो वहाँ पर जहाँ पर हाँ सीरियस हो रही है, तबीयत तेजी से बिगड़ रहा है, प्रॉब्लम है, तो वहाँ पर हमें डॉक्टर की कंसल्टिंग लेनी है। हमें बुखार है, 102 डिग्री की बुखार हमें मैनेज नहीं हो रहा है, 2-3 दिन देख रहे हैं, पेशेंट स्टेबल नहीं है, पेशेंट की तबीयत बिगड़ रही है, खराब हो रही है, या बच्चा बहुत ज़्यादा बेचैन है, बहुत ज़्यादा रो रहा है, रोना कंट्रोल में नहीं हो रहा है, बंद नहीं हो रहा है, तो वहाँ पर हमें क्या करना है, वहाँ पर हमें डॉक्टर की कंसल्टिंग बिल्कुल लेनी है। लेकिन साथ में हमें मैनेजमेंट क्या करनी है, गोली और दवाई देनी है, तो उस टाइम पे भूख की फीलिंग नहीं है तो हमें क्या करना है, फ्रूट्स खिला के या सूप दे के दवाई दे देनी है, सॉलिड खाना खिला के दवाई नहीं देनी है। तो पेशेंट की रिकवरी क्या होगी, लेट होगी या जल्दी होगी, फास्ट रिकवरी हो जाएगी। तो जो बेसिक बात को अगर समझ जाते हैं, हम क्या करते हैं ना, छोटी छोटी बातों में डर जाते हैं, घबरा जाते हैं। तो तेजी से सर फट रहा है, शरीर में तेज बेचैनी लग रही है, तो वायरल बुखार है, अब वायरल बुखार के लिए उसके पास दवाई भी नहीं है, तो सर दर्द को मैनेज करने के लिए और शरीर की दर्द मैनेज करने के लिए, या अपनी जो डर है, वो डर के कारण जो है हमने क्या किया, और गलती भी हमने कहाँ से की, बुखार को पहले दिन दवाई खा के तुरंत उतारने की जो कोशिश की, तो वहाँ से ही हमारी प्रॉब्लम्स बढ़ी थी। तो अगर हम सही तरीके से पूरी ट्रीटमेंट सिस्टम को अगर समझ जाते हैं, मैनेज करना जान जाते हैं,
तो तबीयत बिगड़ के हॉस्पिटल जाने की नौबत आती ही नहीं है। और सहज हम अपनी कोई भी प्रकार के बुखार है, वायरल बुखार है, चाहे मलेरिया बुखार है, इवन की टाइफाइड बुखार है, या सर्दी जुकाम के प्रॉब्लम है, और इवन की लूज मोशन के प्रॉब्लम है, तो हम सहज घर में रहते हुए इसको मैनेज कर सकते हैं।